एक सुबह एक भूखी छोटी चिड़िया ने दुकान में रखी बड़ी सी रोटी देखी। वह उसे अपने बच्चों के लिए चाहती थी, लेकिन दुकानदार से डर रही थी। अचानक उसने हिम्मत की, तेजी से उड़कर रोटी उठा ली और उड़ गई। लेकिन रास्ते में रोटी उसकी चोंच से फिसलकर पास ही बैठे एक गरीब बूढ़े आदमी के पास गिर गई। बूढ़े ने मुस्कुराकर रोटी उठाई और खुशी खुशी खा ली। पेड़ पर बैठी चिड़िया उसे देखती रही और धीरे से चहक उठी। उस दिन उसने अपने बच्चों को खाना नहीं दिया, लेकिन उसने किसी जरूरतमंद को खुशी दे दी।